तुम्हारे शरीरों में विद्रोह करने की शक्ति नहीं रहती। भूखा आदमी केवल रोटी का सपना देखता है, राजकुमारों को गद्दी से हटाने का कभी नहीं। अत्यधिक काम करने वाला मजदूर न्याय नहीं, नींद चाहता है। उन्हें केवल जीवित रहने के लिए पर्याप्त दो, फलने फूलने के लिए कभी पर्याप्त नहीं, और वे शांत और टुकड़ों के लिए आभारी बने रहते हैं। समृद्धि सत्ता के लिए जहर है। पेट भरे लोग आलसी हो जाते हैं और आलस्य प्रश्न पैदा करता है। सुरक्षा मांगों को जन्म देती है, आराम षड्यंत्रों को जन्म देता है। आरामदेह नागरिक यह पूछने लगते हैं कि वे क्यों झुकते हैं, फिर झुकने से ही इनकार कर देते हैं। मैकियावेली इसे समझते थे। हताशा आज्ञाकारिता को मजबूर करती है, जबकि प्रचुरता अवज्ञा को जगाती है। भूखे लोग आज्ञा मानते हैं, तृप्त लोग संगठित होते हैं। उन्हें थका हुआ, भूखा, व्यस्त तलवार की धार पर संतुलित रखो और वे नियंत्रण में रहते हैं। उन्हें आराम और धन प्रदान करो और तुम उन्हीं हाथों को पैदा करोगे जो तुम्हें हटा देंगे। निकोलो मैकियावेली।